यहाँ पे किया है हमने वुड पेकर चैलेंज, वो भी सीधा हेडशॉट मारना है हमको यार। ये ऐसे कोई भी डैमेज नहीं देना है, बॉडी शॉट नहीं देना, सीधा हेडशॉट मारना है। तो देखते हैं मार पाते कि नहीं मार पाते भाई लोग। एक तो आ चुका है, इसको मारेंगे एकदम खतरनाक वाला। आजा, ये आ रहा है। ओ भाई लग गया यार। इसके लिए करो यार सब्सक्राइब और लाइक करो यार। इसके लिए कोई और गन नहीं लेना है मेरे को, ब्लू ले लेता हूँ भले इसके पास हो तो। ये रहा। अभी मैं शॉर्ट गन निकाल देता हूँ, नहीं तो भाई तुम बोलोगे चीटिंग कर रहे हो। तो एक बंदा कहाँ है भाई साहब? ये रहा इधर, ये रहा भाई साहब। क्या खतरनाक हेडशॉट किया यार। सब्सक्राइब और लाइक जरूर करना।